अस्सलाम वालेकुम। आज आशू शब्बीस कैफ़े में मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक और फ़ायदेमंद टिप जो कि बलगमी खांसी से निजात के लिए है। अदरक का रस और शहद को मिलाकर रखें और इसे चाटने से आपको आराम मिलेगा बलगमी खांसी से और सीने के दर्द से और जी सर्दी से। तो ये टिप ज़रूर आज़माइएगा और सदका जारिया समझ के इसे आगे भी शेयर कीजिए ताकि और भी लोगों का फ़ायदा हो सके। तो मैं मिलती हूँ आपके साथ एक और नई वीडियो के साथ। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।